क्या आप बार-बार सूखी खाँसी और गले में जलन से हो परेशान? तो आज हम बात कर रहे हैं गिरलिंटर डीएच सिरप के बारे में, जिसमें मुख्य दवा डेक्सोमेथोर्फिन, हाइड्रोब्रोमाइड और क्लोरोफेनेरामीन जैसे सॉल्ट प्रेजेंट होते हैं, जो कि सूखी खाँसी, गले में खराश, नाक बंद होने जैसी समस्या, गले में जलन जैसी समस्या से राहत देने में हेल्प करता है। काफ़ी अच्छा सिरप है ये। कुछ साइड इफ़ेक्ट ये शो कर सकता है, जैसे कि नींद आना, चक्कर आना, उल्टी आना जैसी समस्या हो सकती है। आप अपने डॉक्टर की एडवाइस से इस प्रोडक्ट को यूज़ करिएगा। एमआरपी की बात करें तो ₹152 में आपको नज़दीकी दवा घर पे मिल जाएगा। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें और ऐसा ही कंटेंट देखना चाहते हो तो सब्सक्राइब करें। बाय बाय।